little bit of. It's a big surprise. It's a really a big surprise. Welcome back to our channel, The Road Wanderers. It has been quite a long time that we have not gone for a ride after the Tour of Uttarakhand. So you might have seen all the series of the Tour of Uttarakhand. If you have not seen, the link is here on this key. बहुत मज़ा आया एंड उसके बाद दुर्गा पूजा आ गया था, दिवाली आ गया था, बीच में हम भी थोड़ा बिजी हो गए, तो अभी थोड़ा सा टाइम मिला एंड बीइंग अ रॉयल एनफील्ड एंथुजियास्ट इट्स बीन अ सरप्राइज टू अस आल्सो दैट वी हैव नॉट रिव्यूड वन ऑफ इट्स इंजीनियरिंग मॉडल दैट इज बीइंग लॉन्च्ड. यस यस यू आर राइट, वी आर टॉकिंग ऑफ द नन अदर देन द इंटरसेप्टर 650. कॉन्टिनेंटल जे डी ट्विन 650 आज हम नहीं देख पाएंगे, तो आज बेसिकली हम आए शोरूम में एंड यहाँ पे विल हैव ऑल द प्रोडक्ट फीचर बेनिफिट्स ऑफ द बाइक एंड देन विल ऑल्सो टेक अ शॉर्ट टूर ऑन द बाइक. यस मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ ऑफ एवरी डिटेल्स ऑफ ए बाइक फ्रॉम द इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू, बट येस आई विल शेयर माई एक्सपीरियंस, आई विल शेयर ऑल द बेनिफिट्स जो मेरे को सीखने को मिलेगा या जो मेरे को सुनने को मिलेगा यहाँ से. And I will also share कि मेरे को कैसे लगा बाइक चला के, इंटरसेप्टर चला के ऑन द रोड्स. इसका एक व्यू पॉइंट भी मैं अपना व्यू पॉइंट दूंगा कि इज इट वर्थ टेकिंग दिस बाइक. सो व्हाई टू वेट फॉर, लेट्स गो एंड सी द इंटरसेप्टर 650. विद द डबल एग्जॉस्ट इन क्रोम आउटलुक, this modern yet classic motorcycle captures the essence of an old school roadster. The Interceptor is a perfect blend of timeless styling and contemporary performance. The front suspension has a 110mm travel, with the rear one having 88mm travel on twin coilover shocks. The curve width of the motorcycle is 202 kg, with a ground clearance of 174 mm, which is more than that of a classic. The Interceptor has a 4-stroke air oil cooled 648cc parallel twin cc engine with 47 bhp. For the first time, Royal Enfield uses a 6-speed gearbox specially developed for this beast. The motorcycle is enabled with ABS facility on both the brakes, with 320mm and 240mm disc in front and rear wheels respectively. With its wide-braced handlebars, the Interceptor seems to have a very comfortable riding posture with a great visibility ahead. The tires are not tubeless, unlike the Thunderbird X. The speedometer and tachometer are kept analog, keeping the heritage intact for this motorcycle. It has a digital fuel gauge indicator embedded in the speedometer and tachometer range. There are 6 variants of color available for the Interceptor 650 model. The first one being the Baker Express and then the Glitter and Dust, Mark 3, Orange Crush, Ravishing Red and Silver Spectre. The various models are available in the on-road price range of 2.89 lakhs to 3.1 lakhs INR in Delhi. Obviously everyone knows about it, so I won't say that again. 650cc, 650cc engine, and it has come with a lot of changes. The feedback I have got, that is a major jo change in the Royal Enfield hai this particular bike mein, that is no vibration or less vibration we can talk about. Although yahan pe braces diya hua hai, aap dekh sakte ho yahan pe handlebar ke beech mein, but vibration bilkul bhi na ki bada hua hai. So that is what they are betting for. It is obviously having a windshield in the front. The light is a normal light, it is not a projector based light. And the real thing is that कि इसका reviews अभी तक ये है कि maximum speed 170 के आसपास है, although मैं शायद नहीं जा पाऊँगा उतना highest speed तक because I am traveling in a city. And mileage इसका मैं नहीं बोलना चाहता हूँ अभी 650, let us
have it open from the feedback from the customers. जो होगा अभी कुछ ही दो तीन महीने में मेरे ख्याल से फीडबैक मिल जाएगा. और रॉयल एनफील्ड ने अभी बोला है कि इसका जो बुकिंग अभी जो हो रहा है इसका मोटा मोटा फरवरी मार्च एंड या अप्रैल तक इसका डिलीवरी मिलेगा. एक्चुअली द टैंक कैपेसिटी इज 13.5 लीटर्स. दे आर हैविंग अ ऑयल फिल्टर विच इज प्राइमरली बीन फिटेड टू यू नो टू कूल द इंजन ऑयल एंड ऑल. सो बेस्ट थिंग इज दैट रिगार्डिंग द सर्विसेज दे आर क्लेमिंग दैट आफ्टर 500 किलोमीटर they will have the next mandatory service for 10,000 kilometers, which is very much new for this range of bike. क्योंकि पहले हमेशा हम जो देखे थंडरबर्ड हो या कोई भी बाइक हो 500 के बाद 1,000 पे आना पड़ता है, 2,000 पे भी आना पड़ता है मैंडेटरी सर्विस के लिए. बट दे आर हैविंग इट कि 500 के बाद सीधा 10,000 फिर 20,000, मतलब एक साल का गैप है. सो प्रोबेबली यू आर गेटिंग द वर्थ फॉर मनी इन टर्म्स ऑफ सर्विसेज एंड वैल्यूज वाइज. अच्छा और एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ कि इसमें भी हिमालयन जैसे ही आपका गियर शिफ्ट के लिए वन पैडल बेस है. सो द पोस्चर विल बी समवॉट इन द फ्रंट साइड आई होप सो, बिकॉज मैं जब तक नहीं बैठूंगा तो नहीं बोल सकता हूँ. सो वाई टू वेट फॉर लेट अस टेक अ ट्रोल ऑन दिस मशीन एंड गिव यू अ प्रॉपर फीडबैक ऑफ द सेम. राइट वाओ लिटिल बिट ऑफ It's a big surprise. It's a really a big surprise. Now, as you can hear, there is no thumping sound. कोई भी वैसा beating वाला sound नहीं है. एकदम अलग सा sound है. मतलब a beautiful, a sweet growling, and really I'm enjoying the throttle. It's fantastic. टॉक बहुत अच्छा है एंड इट गिव्स अ ब्यूटीफुल फीलिंग वाइल राइडिंग इट. यू नो इट्स अ प्रॉपर बैलेंस है. एक मस्त सिम्फोनी ये लोग क्रिएट किया है एग्जॉस्ट में. सो नाउ आई एम जस्ट स्टैंडिंग इन अ ट्रैफिक. बट इसको बैलेंस करना आसान है. बाइक ऑल दो भारी है थोड़ा, बट बैलेंस करने में कोई दिक्कत नहीं है. इसका थ्रॉटलिंग बहुत अच्छा लग रहा है. इट्स अमेजिंग एक्सपीरियंस. यू कैन सी द पावर मैन. सो आई एम राइडिंग इट एट 70 एंड आई कैन नॉट फील अ सिंगल बिट ऑफ वाइब्रेशन. नाउ दिस इज अमेजिंग. दिस इज अमेजिंग ऑफ रॉयल एनफील्ड. बाकी जितना भी हम बाइक चलाए बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होता है. मतलब 80 के ऊपर चलते हैं तो थंडरबर्ड में भी वाइब्रेशन बहुत आता है. बट इसमें आई एम राइडिंग इट एट 70 to 80, नो वाइब्रेशन एट ऑल. सो दैट्स अ ह्यूज बेनिफिट. इसका प्राइस रेंज भी बहुत अच्छा है. 3 लाख के नीचे इस रेंज में इट्स अ प्रॉपर सिटी राइडर आई थिंक. इसको हाईवे में चला सकते हैं बिकॉज इसका जो सिटिंग पोस्चर है दैट इज़ वेरी कंफर्टेबल. व्हाट आई एम नाउ फीलिंग इट एज अ वेरी एग्रेसिव पोर्शन, स्लाइटली लीनिंग फॉरवर्ड. ब्रेकिंग अच्छा है. ब्रेकिंग एबीएस को प्रॉपर तरीका से देख सकते हैं. कॉर्नरिंग मस्त है. आप देखिए, मतलब मैं थोड़ा सा इधर उधर कर रहा हूँ बट ब्यूटिफुल बैलेंस. एंड जो मैं बता रहा था कि ब्रेकिंग अच्छा है बट इसका क्लच थोड़ा सा टाइट लग रहा है मेरे को. हो सकता है ये नया बाइक है तो इसीलिए. बट ऑसम कॉर्नरिंग तो मस्त हो रहा है. अल्टीमेट. सो वेल गोइंग द अपहिल आई एम नॉट वेरी मच श्योर कि कैसा ये परफॉर्म करेगा. बट फॉर द सिटी राइड एंड हाईवेज इट इज़ ऑसम बिकॉज सस्पेंशन बहुत ज़्यादा नहीं है. मतलब हिमालयन तो ऑब्वियसली दैट्स अ डिफरेंट क्लास ऑफ मोटरसाइकिल. बट दिस इज अमेजिंग. यू आर गोइंग टू एन्जॉय थॉरली यू नो वाइल ट्रैवलिंग इन द सिटी और इन द हाईवे प्लेन हाईवे ऑल्सो. चाहे आप ट्रैफिक में खड़ा हो जैसे मैं अभी हूँ, चाहे आप लॉन्ग रोड पे चलिए, 0 to 100 इज अमेजिंग एंड देर इज नो वाइब्रेशन एट ऑल. हैंडल बार का पोस्चर बहुत अच्छा है. कोई भी डिस्कम्फर्ट नहीं फील हो रहा है. इसका फ्यूल इंडिकेटर डिजिटल है एंड दैट इज वेरी मच विजिबल. बट यस टाइम इंडिकेटर नहीं है इस बाइक में. और
Avi, it is not the right time to give a proper feedback that this motorcycle is worth and the best in its class. But yes, of course, the Joe benefits Royal Enfield Dera. It is really worth for money for this range. Thoda din jaane dijiye. I mean, around 5,000 kilometers. Agar chalega koi bhi bike, then proper review jab iska milega, then iska performance pe ho sakta hai proper review. But as of now, vibration is not there. A beautiful growling sound is there, and overall, for the city ride, yes, of course I can bet for it. It is a motorcycle to go for the city rides. क्योंकि इस प्राइस रेंज में तो वैल्यू जो दे रहा है, पॉटहोल्स में भी बहुत बार मैं चला हूँ इस पर्टिकुलर राइड में, बट नथिंग इज अफेक्टिंग दैट मच. बैलेंस इज सुपर्ब. वन बेनिफिट इज दैट मेटल, इट हैज अ मेटल फ्यूल टैंक, सो टैंक बैंक रखने के लिए देयर विल बी नो इशू. लॉन्ग राइड पे जाने के लिए आई मीन सैडल बैग वगैरह आप आराम से बांध सकते हो पीछे में. पिलियन के लिए सही है, बट वही है कि थंडरबर्ड एक्स में जैसा बैकरेस्ट नहीं था, सो आई एम नॉट दैट मच श्योर दैट हाउ मच कंफर्ट द पिलियन राइडर विल फील. सो दिस वॉज नॉट अ प्रॉपर रिव्यू ऑफ द मोटरसाइकिल, दिस जस्ट अ टेस्ट राइड एक्सपीरियंस. इट्स ऑल द फीचर्स दैट I just want to share with you, and mera pehla experience mein just kaisa mera experience raha, wahi aapse share kiya. So if you have liked this video, please give it a like, comment on the video and share the video. For the time, keep riding, keep wandering, stay tuned to our channel because we'll be back with many more such videos in the very near future. Thank you.